हेलो गाइस, नमस्कार आपका इस वीडियो में। और आज हमारे पास एक लोएट का टीवी आया हुआ है। इसका मॉडल नंबर ये रहा। इसमें क्या था, साउंड की प्रॉब्लम थी। इसमें ये वाला बोर्ड लगा हुआ है CV338H-A42। ये वाला ये मदरबोर्ड है। इसमें क्या था, साउंड की प्रॉब्लम थी जो कि इस साउंड आईसी से थी। तो इस साउंड आईसी को रिप्लेस कर दिया है मैंने। तो इसमें साउंड तो प्रॉपर आ गया है। तो मैं इसका वोल्टेज चार्ट आपको दे रहा हूँ, कहाँ पर कितने वोल्टेज आते हैं आपको बता दे रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अभी हमारा रेड इंडिकेटर पे है, मतलब स्टैंड बाय में है। स्टैंड बाय से रिलीज़ नहीं करा है मैंने अभी। तो अभी आप देख लीजिए यहाँ पे कितने वोल्टेज कहाँ पे मिलेंगे हमको। सबसे पहले हम 12 वोल्ट चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हमको 12 वोल्ट रिसीव होंगे। 12 वोल्ट के बाद सीधे हमको इस वाले रेगुलेटर पे, यहाँ पे इस कोयल के माध्यम से यहाँ पे 5 वोल्ट को निकाला गया है। ये देख लीजिए, यहाँ पे 5 वोल्ट आ रहे हैं इस वाली कोयल पे। और इसके बाद ये 5 वोल्ट इस रेगुलेटर के माध्यम से 3.3 जो कि मेन आईसी को पावर देंगे। ये 3.3 वोल्ट इस रेगुलेटर के माध्यम से बनेंगे। इसके बाद इस वाली कोयल पे 1.5 वोल्ट जो कि रैम की सप्लाई रहेगी। ये 1.5 वोल्ट ये इस वाली कोयल पे 1.5 वोल्ट आएंगे। और इस वाली कोयल पे हमको स्टैंड बाय से रिलीज करने के बाद वोल्टेज मिलेंगे जो कि कोर वोल्टेज रहेंगे अपने 1 वोल्ट। यहाँ पे हमको कोर वोल्टेज की सप्लाई मिलेगी। और इस वाली कोयल पे देख लेते हैं, ये 1.35 वोल्ट्स मिल रहे हैं अभी इस पर। जब इसको स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे तब इसमें 3.3 वोल्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी थोड़ा सा आगे और चलते हैं। यहाँ पर एक 8 पिन की आईसी और लगी हुई है। ये वाली, ये जो आईसी लगी हुई है इसके वोल्टेज और लेकर बता दे रहा हूँ मैं आपको कहाँ पर कितने वोल्टेज आएंगे। पिन नंबर 1 पर चेक करेंगे। पिन नंबर 1 पे कोई वोल्टेज नहीं है। पिन नंबर 2 पर भी कोई वोल्टेज नहीं है। पिन नंबर 3 पर भी कोई वोल्टेज नहीं है। पिन नंबर 4 पर 1.34 वोल्ट मिल रहे हैं। ये वाले 1.34 जो कि इस रेगुलेटर पर मिल रहे हैं, वही वोल्ट यहाँ पे हमको रिसीव हो रहे हैं इस वाली पिन पे। और पिन नंबर 5 पर हमको ये सेम सप्लाई मिल रही है। पिन नंबर 6 पे हमको कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा है। पिन नंबर 7 पर भी कोई वोल्टेज नहीं है। पिन नंबर 8 पर भी कोई वोल्टेज नहीं है। अभी हम इसको स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे। स्टैंड बाय से रिलीज करने के लिए हम इसको टच करेंगे बटन को, क्योंकि इसका रिमोट तो हमारे पास है नहीं है। ये स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है। इसकी बैक लाइट भी आ रही है। ये बैक लाइट देख सकते हो आप, नीचे बैक लाइट जलती हुई दिख रही है। अभी हम देखेंगे कोर वोल्टेज हमारे इस कॉइल पे हमारे 1 वोल्ट जो कि कोर वोल्टेज रहेंगे आ रहे हैं। ठीक है, और इसके बाद इस पॉइंट पे 1.34 वोल्टेज थे। यहाँ पे 3.27 के समथिंग वोल्टेज हो गए हैं। 3.27 के समथिंग वोल्टेज हो गए हैं इस वाले रेगुलेटर पे। ठीक है, अभी हम वो आईसी पर चलते हैं जो कि 8 लाख की आईसी है। उसके वोल्टेज देख लेते हैं कहाँ पर कितने वोल्टेज आ रहे हैं अभी उसमें। पिन नंबर 1 पर 11.05 वोल्टेज आ रहे हैं। पिन नंबर 2 पर हमको 1 वोल्ट के करीब मिल रहा है। पिन नंबर 3 पर हमको 5 वोल्ट की सप्लाई मिल रही है। पिन नंबर 4 पर हमको 3.23 की सप्लाई मिल रही है जो कि इस वाले रेगुलेटर से वहाँ पर आ रही है। पिन नंबर 5 पे हमको सेम सप्लाई मिल रही है 3.23। पिन नंबर 6 पे हमको 0.97 वोल्ट की सप्लाई मिल रही है। पिन नंबर 7 पे हमको 5 वोल्ट रिसीव हो रहा है। पिन नंबर 8 पे 12 वोल्ट की सप्लाई मिल रही है। ठीक है, इसका ये वोल्टेज चार्ट था पूरा। इसमें पूरे वोल्टेज बताए गए हैं
जो भी हम इस बोर्ड को चलाने के लिए इम्पोर्टेंट रहते हैं।